Yimo zium semant mubarak bad magar yimo to zeni rahib var karav sari khod jate ban mubarak mere paas alfaz nahi hai yimon halatan man sane var karav unkena se jam load pach allah taala gawa ke halat kam kisme ke magar mufti sob sunan hamesha dabanos mushu fakhr panyan var karan pe bagar zind thavus بہ تھوس ورکر مفتی صاحب زیادہ کال اپوزیشنس من مگر مے باسان آج اگر محبوبہ مفتی ہن ذات محبوبہ مفتی ہن جماعت کیسے بے دوبارہ زندہ کر سکر یمو ورکر من چھ سانی سلام نہ تو دشمن تھیا ان باقی کی انگریزی من چھ ونا دے ہیڈ ریٹن آر اوبچریز Yani tüm o uz kolay diye necaat ise inna lillahi ve inna ilahi raci umur kurma. Tüm asa makle. Mugur kuday sun karın. Yem eleksiyonun düt hayır. Ki PDP çan ka am cemaat ki. PDP çi tahrik. Haber taş hua ya. Zısaat çoda 8 Julay Mufti Muhammed Sayır sahib yetiniz nebrikay. Ise foundation day manama. Mufti sahibin do pemisatı lukan. Meditav seyirci sadji. باسن یسان جی کوشر یم خون مز کارون یم مصیبت مز کارون یم تکلیف مز کارون تیم بون نا تیم ساتھ ہے میدیم سیٹ چاپ جی بوشی جسا وزیر آلا بانا بوشی جسا سرکار بنا ہوئی نا تیم دو باسن چو جسا جمہو کشمیر یم مصیبت مز کارون یم توفان مز کارون یہ لی الیکشن آو ریزل درائی تیم سکر وزیر آلا ایسے بانو صبح نے آرام سان کانگریس سے ایسے برونٹ کانگریس سرکار بنا مگر چونکہ تم اس لکن من کہ اگر تو میں ساتھ دی کم دی زیادہ دی وہ کر کوشش جمو کشمیر مصیبت مز کرنا پت کیا حالات دے کیا نہ کہ تو سب سری پتہ انگریزس میں شو بنا کہ ایسا سا تھا کریا بوتل مز جن بند اس کرے بی جے پی بوتل مز بند اس کرے یہ ات بند اس منیو یمن کہ تۄہہِ چھُو ایجنڈاہَس منٛز 370 اگر تۄہہِ اَسہِ سرکار چھو بناوٕنۍ 370 لٔگِو نہٕ تۄہہِ اَتھٕ کیٚنٛہہ تُہۍ کٔرِو حُریتَس سۭتۍ کَتھ تُہۍ کٔرِو پٲکِستانَس سۭتۍ کَتھ حالات گژھن ٹھیٖک تُہۍ کٔرِو ایسپا ختم تُہۍ ترٛٲیِو دُبارٕ نَیہِ وَتہٕ یعنی یہِ پی ڈی پی یُک ایجنڈا اوس مُفتی صٲبُن ایجنڈا اوس أسۍ ٲسۍ نہٕ ہِندوستان کِس آیٖن کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے ہم نے جو بات کی تھی ہندوستان کے آئین کے اندر کی جب ہم نے کہا حریت سے بات چیت کرو ہمارے پاس مثال تھی واجپائی جی کے ٹائم ایل کے اڈوانی صاحب نے بات کی جب ہم نے کہا پاکستان سے بات کرو ہمارے ساتھ مثال تھی جب واجپائی جی پہلے لاہور بس لے کے چلے گئے دوبارہ لاہور بات چیت کے لیے گئے جس کے بعد ہمارے بارڈرز پہ سیز فائر ہوا جب ہم نے کہا راستے کھولو تو ہمارے پاس مثال تھی واجپائی جی نے انیشیٹ کیا تھا مظفر آباد روڈ کو ان کے وقت میں اس کا سپیڈ ورک ہوا تھا جب ہم نے بات کی کہ ہمارا سرمایہ جو ہے ہمارا جو پانی ہے جس پہ بجلی بنتی ہے پورا ملک روشن ہوتا ہے ہمارے پاور پروجیکٹ واپس دے دو یہ تمام باتیں بی جے پی نے ایگری کی اس لیے کہ ہم نے ان کو کہا اسی شرط پہ آپ کے ساتھ سرکار بنائیں گے اور بدقسمتی یہ ہے مفتی صاحب زیادہ دیر تمروج نے زیادہ وقت کیا میں آؤں نے موقع دون ورین اللہ تعالیٰ رچن حالات رج واریہ خراب مگر اس کے باوجود 12,000 نوجوانوں کے میں نے ایف آئی آر واپس لیے بی جے پی کے ساتھ ہماری الائنس تھی ہم نے ہندوستان سے پورے ملک سے پارلیمنٹیرینز کی بہت ہی بڑی ٹیم جو آل پارٹی ڈیلیگیشن تھا اس کو حریت کے گھروں تک پہنچا دیا کہ بھائی آپ بتاؤ کیا کہنا ہے آپ کو مگر بدقسمتی ہے دروازے نہیں کھلے اور پورا ملک دیکھ رہا تھا کہ یہ کشمیری دیکھتے ہیں آج کیا کرے گا مگر تمو کھول نہ درواز کیا ملکس مز گئے میسیج ہے یم کشیر ہسا چھ یم نہ سوچن لحاظ اچن ہن لحاظ چھکنے کیا اس کے بعد جو اس وقت کے ہوم منسٹر تھے 6 دفعہ انہوں نے بولا میرے دروازے کھلے میں بات چیت کے لیے تیار ہوں مگر یہاں سے کوئی ریسپانس نہیں ملا ایک مہینے کا سیز فائر کرایا ہم نے مودی جی سے ہم نے جو اس وقت کے پرائم منسٹر ہیں ہم نے ان سے ایک مہینے کا سیز فائر کروایا مگر بدقسمتی سے یہاں سے کوئی ریسپانس نہیں ملا میرے کہنے کا مقصد یہ ہے
कि हमने सरकार बनाई मगर हमने अपना एजेंडा नहीं छोड़ा. मैंने दो मिनिस्टर ड्रॉप करवा दिए बीजेपी के जो कठुआ में हमारी छोटी सी बच्ची के साथ जाती हुई. हम अपने जो हमारे प्रिंसिपल्स थे, जो हमारे उसूल थे, हम उन पे डटे रहे. मैंने कहीं कॉम्प्रोमाइज किया नहीं किया. अगर किया होता तो शायद सरकार नहीं गिरती. उनका कहना था कि आप कमजोर हो, आप जम्मू कश्मीर में पत्थर चलते हैं, दिन रात पत्थर चलते हैं, आपको सख्ती करनी है, आपने जमात इस्लामी पे क्रैक डाउन करना है, आपको मिलिटेंट्स की मदद वापस नहीं देनी है, आपने ज्यादा से ज्यादा लोगों को पीएसए लगाना है, जिससे मैंने इनकार किया, जो आज हो रहा है. आज मिलिटेंटों की मदद उनको नहीं मिल रही है जो इंसानियत के खिलाफ है. आज जमात इस्लामी क्या आज मेन स्ट्रीम पार्टीज पे क्रैक डाउन हो रहा है. वो चाहते थे यही महबूबा मुफ्ती करे, जो करने से मैंने इनकार किया. सरकार गिर गई, गिर गई. मगर मेरे कहने का मकसद ये है, जम्मू कश्मीर में जो पीडीपी की बुनियाद पड़ी, वो मसले कश्मीर के हल में अपना रोल अदा करने के लिए बनी है. पीडीपी का एजेंडा कि जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में एक अमन का पुल बनना पड़ेगा, ये जनता खड़ा नहीं रह सकता. चाहे इससे ज्यादा सख्ती करे बीजेपी की सरकार, चाहे इससे ज्यादा मुसीबतें ढाए, मसले कश्मीर को हल करना पड़ेगा. जम्मू कश्मीर को जंग का अखाड़ा नहीं बनाना पड़ेगा. जम्मू कश्मीर को हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में एक अमन का पुल बनाना पड़ेगा, जिसकी शुरुआत अटल बिहारी वाजपेयी ने की थी. आज चीन यहां से, उन्होंने भी बहुत जमीन पे जो है कब्जा किया हुआ है. हमने कहा कारगिल अस्कर तो खोलो, श्रीनगर जिंगजैंग खोलो, जो सड़क है सी पैक उसका हिस्सा बनो. क्यों नहीं, हमारी तो जम्मू कश्मीर जो है ये तो कारोबार का अखाड़ा था 1947 से पहले. हमारे तमाम रास्ते बंद कर दिए. हम तो हिंदुस्तान के आईन के बाहर कोई बात नहीं करते हैं, ये लोग करते हैं. इन्होंने आईन की धजियां उड़ा दी. इन्होंने जब 370 खत्म किया, उस वक्त जम्मू कश्मीर का आईन खत्म किया, तो इन्होंने हिंदुस्तान के आईन को खत्म किया. ये पोजीशन हमको हिंदुस्तान के आईन ने दी थी. इसको गैर कानूनी तरीके से, नाजायज तरीके से खत्म किया. जब इन्होंने सीएए का कानून लाया, वो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है. आज भी लाखों की तादाद में किसान जो दिल्ली के बॉर्डर पे सर्दी में ठिठर के मर रहे हैं. तो क्या जो कानून उन्होंने लाया, क्या वो किसानों के हक में है? जो चीज लोगों के हक में नहीं होती है, उसको लोग कबूल ना करें तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के हक में नहीं होती है. इसलिए मैं बार बार कहती हूँ, कॉन्स्टिट्यूशन की दजिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उनकी सरकार इस वक्त उड़ा रही है. हमने हमेशा जम्मू कश्मीर में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बात की है. चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस है, वो ऑटोनॉमी कहते हैं, वो जो हिंदुस्तान के आईन के अंदर की बात करते हैं. हम सेल्फ रूल कहते हैं, हम कहते हैं रास्ते खोलो, हम कहते हैं बातचीत करो, रिकंसिलिएशन करो, डायलॉग करो. आप बंदूक के बलबोते पे जम्मू कश्मीर में कब तक अमन कायम कर सकते हैं? लोगों को डरा के रखा है, अभी मुंह खोला नहीं होता है. पुलिस का आदमी आके पकड़ के ले जाता है थाने में, वो तो वहां बोलता है कि भाई कहां जाना है, राजस्थान जाना है या यूपी जाना है या लखनऊ के जेल में जाना है. ये कब तक चलेगा? ये गुंडागर्दी कब तक चलेगी? पकड़ दकड़ अभी इतने सारे लोग पकड़े हैं, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस से चाहे हमारी जमात से, अभी तक उनको ऑर्डर नहीं दिया कि हमने आपको किस कानून के तहत बंद किया है. ये कैसे जमहूरियत है? ये तो बहुत बड़ा ढोल बजा रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जी बड़ी जमहूरियत की कामयाबी हुई. जमहूरियत खाली वोट डालना नहीं होता है. उन लोगों के हकूक का क्या जो वोट डालते हैं? उन लोगों के हकूक का क्या जो वोट डाल के कामयाब होते हैं? क्या उनको पकड़ के पुलिस के जरिए आप होटलों में बुला के बंद कर रहे हैं? एक को कहते हैं तू किसी जमाने में मिलिटेंट था इसलिए स्कॉलर किएस, दूसरे को कहते हैं तुम्हारे भाई को बंद कर देंगे, जाके तुम्हारी बीवी डीडीसी की मेंबर है उसको पकड़ के लाओ. यही है जमहूरियत? क्या इस मुल्क की जमहूरियत यही है? ये कब तक चलेगा? इसलिए मैं सारी एहसान मानू सारी लड़ाई छने हिंदुस्तान के लोगों से किया. हमारा झगड़ा हिंदुस्तान इस मुल्क के लोगों के साथ नहीं है.
हमारा झगड़ा उस जमात उस सरकार के साथ है जिसने जम्मू कश्मीर में 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर की इज्जत को तहस नहस कर दिया। जब तक हम वो इज्जत बहाल नहीं करेंगे, जब तक हम मसले कश्मीर में हल करने में अपना रोल अदा नहीं करेंगे, पीडीपी का वर्कर, पीडीपी के लीडर, पीडीपी की जमात कहीं जाने वाली नहीं है। कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ है। शुक्रिया शुक्रिया। इसलिए यम साथ ऐसे पानी को पीएचडी बना, उसके बाद इलेक्शन का फैसला हुआ, वहाँ किसको ज्यादा सीटें मिली किसको कम मिली, मुझे उसके साथ कोई मकसद नहीं है। कभी कभी बड़ा मकसद हासिल करने के लिए छोटी छोटी कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। ये सच है, हमने 67 सीटें टोटल लड़ी और उसमें अल्लाह ताला के फजल करम से तकरीबन 30 सीटों पे हम कामयाब हो गए तकरीबन, क्योंकि एक का रिजल्ट भी निकला, दो का रिजल्ट भी निकला है। तो मुझे लगता है हम अच्छे हैं। हमारा वर्कर डट के रहा, उसको किसी लीडर का सपोर्ट नहीं था, इस वक्त मेरा सपोर्ट नहीं था, आप जानते हैं, मुझे घर से बाहर निकलने नहीं दिया गया। मुझे ये बताया गया लास्ट चिट्ठी में कि जब इलेक्शन खत्म हो जाएंगे उसके बाद ही आप बड़गाम आ जाओ, तब तक नहीं आना है। तो मुझे घर से निकलने नहीं दिया गया। ये जो पीएचडी है ये हमारी अलायंस है, पीपल्स अलायंस है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ फारूक साहब की और बाकी जो हमारे हैं, चाहे सजाद लोन साहब है, चाहे तारिगामी साहब है, हम उनके बहुत शुक्रगुजार हैं कि हम लोग इकट्ठे हो गए। अभी इन्होंने सोचा था कि हम डीडीसी के इलेक्शन कराएंगे, ये लोग हिस्सा नहीं लेंगे, तो जो हमारे दिल में आएगा हम करेंगे। मगर जब हमने फैसला किया है कि हम मिलके लड़ेंगे, उसके बाद जब रिजल्ट आए ये इतने फ्रस्ट्रेट हो गए हैं कि इन्होंने पकड़ दकड़ न सिर्फ हमारी हमारे लोगों की बल्कि डीडीसी मेंबर्स की भी, उनको ब्लैकमेल किया जाता है, उनको कैरेट एंड स्टिक कि आपको पता है वही साहब जिन्होंने इलेक्शन जीता, आप सब लोग उनको जानते हैं, उनको पकड़ के ले गए। एक महीना एनआईए ने अपनी कस्टडी में रखा, आज वो जेल में है। अदालत ने फैसला दिया कि ऑनलाइन इनका ओथ होना चाहिए, लेने नहीं दिया। वो वही जिसने हजारों की तादाद में लड़कों को मेन स्ट्रीम में लाया, आज उसको कहते हैं ये जी टेररिस्ट के साथ मिला हुआ है, हिजबुल मुजाहिदीन के साथ मिला हुआ है, जिसने होम मिनिस्टर का यहाँ जलसा कराया, तकरीबन 5,000-6,000 नौजवानों को वहां जमा किया और होम मिनिस्टर ने उसकी तारीफें की। तो इनका तो कोई पता ही नहीं है कब क्या, यहाँ तो लगता ही नहीं है कि इस मुल्क के अंदर आज सरकार चल रही है, आज लगता है इस मुल्क के अंदर खुदा ना खास्ता कोई माफिया राज कर रहा है, जिसको दिल करता है उठा लेते हैं, जिसको दिल करता है जेल में डाल देते हैं। उमर खालिद 80 साल का एक्टिविस्ट, 16 साल का बच्चा है भाई, तुम लव जहाद में इन्वॉल्व हो। तो ये तो पूरे मुल्क का हाल बेहाल है, मगर जम्मू कश्मीर का हाल उससे भी ज्यादा तबाह होना है। मगर मैंने वर्करो या मुफ्ती सबो जबान इसमें अचन हूं गाश तो इच्छे थे बराबर गाश क्यों तो आज ऐसे ऐसा थो इमन मुश्किल हालात है। इमो क्या था यहाँ पर, ये मैं बड़े बड़े लीडर आज तुम द्राई सरी, मगर तुमो लीडर हो वनके नस पन्नी कॉन्स्टिट्यूएंसी कैसे पीडीपी वर्कर रूल खड़ा तक न सी इतना सोर्स वो कहां से जबान, मैं वो जबान कहां से लाऊं, मैं अपने वर्करों का शुक्रिया अदा करूं। मगर आप चीज सजव यार, अगर महबूबा मुफ्ती यहाँ खड़ी है वो इसलिए खड़ी है कि उसके वालिद की आखिरी तमन्ना थी, जिम साथ तो अस्पताल अस्पताल से बेड़स पेड़ हुआ तम साथ तो उनमें तो दोबन ये गोवा मोदी जी गोवा पाकिस्तान लाहौर, मैंने कहा हाँ डैडी, दोबन बहुत अच्छा किया, अब कोई ना कोई रास्ता निकल आएगा जम्मू कश्मीर को हल करने का। यानी तुम सोच लास्ट पेटी ये ख्याल कि मसले कश्मीर गोस हल गसुन ये कोशिश मेन गोस है मुसीबत मंजर एहतसाम गोस नेरन एमिस गोस न पे सफेद झंडा तुलन के, हम सफेद झंडा उठाने वालों में से नहीं है। ये मैं बताना चाहती हूँ सबको, जम्मू कश्मीर के लोग कभी सफेद झंडा नहीं उठाएंगे। हाँ बेशक उनको सफेद पोश बना दो, हमारे फ्रूट की जो ट्रक्स हैं वो रास्ते में रोक लेते हो, हमारे कारोबारियों पे छापा डालते हो, हमारे नौजवानों को यहाँ रोजगार नहीं अब बाहर से भी लाने लगे हो, हमारे मुलाजमों की उम्र आपने घटा के उनको 55 साल कर दिया मेरे ख्याल में, हर तरह से आप जम्मू कश्मीर के लोगों को दिन ब दिन गरीब से गरीब तर करना चाहते हो,
हम सफेद पोश भी होंगे मगर सफेद झंडा नहीं उठाएंगे सफेद झंडा नहीं उठाएंगे ये दिल खातून हाजी महबूबा मुफ्ती साहिबा जिंदाबाद इसलिए तो इनके सहनी याद थवन तोहन कैद मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब उस ड्रामा मसले कश्मीर हल करनेस में पन रोल करना बताओ ना इसी करो सोरे मगर अशरूल बना एम खतरे ये सख्ती सख्ती आएगी मुश्किलात आएंगी वो मैं जानती हूं कि पिछले 2 महीने से हमारे ऊपर क्या-क्या गुजर रही है वहीद को पकड़ा हमारे पार्टी के लोगों को बंद किया हमारे लोगों को धमकाया जाता है ऐसे ऐसे धमकाया जाता है कि जिसका मैं आपको बता बयान नहीं कर सकती एनआईए ईडी सीबीआई ये तो एजेंसीज रही नहीं है पहले तो जब कोई पार्टी सरकार बनाती थी वो दूसरी जमातों को अपना पार्टनर बनाती थी मगर आज के वक्त में बीजेपी की पार्टनर कौन है ईडी बीजेपी की पार्टनर कौन है एनआईए बीजेपी की पार्टनर कौन है सीबीआई जिसका ये इस्तेमाल करके लोगों को डराते हैं धमकाते हैं जेल में डालते हैं और आपको पता है यहां एक आदमी है उसकी गाड़ी में 3 बंदूकें मिली गन्स मिली AK-47 कोई पार्टी उसने ज्वाइन की इनकी प्रॉक्सी केस विड्रॉ हो गया और हमारा वहीद जो ना जानता है ना कोई ताल्लुक है उसको जेल में अभी बंद रखा हुआ है अगर जो भी जिसके खिलाफ भी मामूली सब जुर्म हो उसको जेल में डालते हैं मगर जो इनकी प्रॉक्सीज को ज्वाइन करने के लिए तैयार होता है उसके लिए 7 गुना भी माफ है मैदानस में जेई रावन खतर किया आज जेई होते सिर्फ वर्क करो तिमन वर्करन मेहनत करियो कदर तिमन करियो सही कदर ये मुफ्ती साहब सोना ये शो इज अच्छा हूं गार्ड तक करियो कदर बस बे तो एक लन मुबारकबाद देवा मैं शुक्रिया अदा करन पने वर्कर